एटा से आई हूँ उस कवित्री को बुला रहा हूँ जो बहुत मन के और प्रेम के साथ पढ़ती है योगिता चौहान का स्वागत कीजिए वो पहली बार गुजरात आई है जो दार का पहली बार आई है जीती रही है उत्तरप्रगे से आपके बीच उपस्तित हुई हूँ जहां श्री राम लला का मंदिर बन रहा है तो मैं चार पंक्तिया उनके चानम में सौपते हुए आपसे जोने का प्रयास करूँगी मंज गाशुवाद चाहूँगी कि दुखिया के हर एक आसु को दुखिया के हर एक आसु को धैर्य बंधाता धाम रहे और दुजी अरदास प्रभू मेरा जीवन निशकाम रहे मैं इस दर पर खड़ी हुई हूँ एक निवेदन को लेकर कि तन में जब तक सांसे जीवित मन में राजा राम रहे तन में जब तक किसा से जीविए लाजा राम रहे हैं आप लोग इतना अच्छा सुन रहे हैं मैं बहुत कम समय हुआ है मुझे मंचों पर लेकिन मैं देखती हूं जहां पर 20-20 परशों से मंच सजाए जाते हैं वहां भी लोग ऐसा नहीं सुनते एक बार मैं चाहते हूं आप चार पंक्तिया सौबती हूं सुनेगा सौगत है कि मैं तुम्हारे हिदय मैं उतर जाओंगी अंक लगकर तुम्हारे सिहर जाओंगी बांध लो मुझ को अपने प्रणे पाश में कि तुम ना बांध होगे तो मैं भी खर जाओंगी तुम ना बांध होगे तो मैं भी खर जाओंगी बहुत बहुत भाद हन्यवाद और कंता सापती हूँ कि चूड़ी तेरे बगैर ना कंगन तेरे बगैर भाता नहीं है मुझ को ये दरपन तेरे बगैर सूनी मेरी हथेली है मा का हिना कहे कैसे बनू बता दे में दुलहन तेरे बगैर कैसे बनू बता दे बहुत अच्छा है कि प्यार से बढ़कर जहां में सिलसिला कोई नहीं आख बो पत्थर है जो इस प्यार में रोई नहीं हाथ पर मेहदी से उसके नाम का अक्षर लिखा और जब खुद को चुआ में रात भर सोई नहीं और जब खुद को चुआ में रात भर सोई नहीं मैं एक नया गीत दादा माविसाजी से जच्वाने खड़ी हूँ पड़ो बिटा पड़ो ये गुजराती हैं ये पैसे रियक्शन नहीं करेंगे ये सब समझ रहें ये कई चैनल तो पूरी रात बिना आवाज देखते हैं अच्छे लोग हैं ये क्या है गर्चल ताली में बढ़की संकोच में ताली में बढ़ा हां बहुत अच्छे बोलती नहीं रियक्ट नहीं करते हैं मैं से सुना बिल्कुट संकोच में मत रहें साहब हम मनुष्य है मनुष्यों के जीवन में कठनाईया बहुत सारी परिशानिया आती रहती हैं लेकिन हमने कभी भी उन परेशानियों के सामने जुकना नहीं सीखा, तब मैंने छोटा सा गीत लिखा है, आपको सब्सक्राइब को सुनेगा, कि एक अंधेरे गाउ से बाहर निकल करे, एक अंधेरे गाउ से बाहर निकल करे, वक्त के दल दल में थोड़ी दूर चल करे, दैद की खारी नदी के तट पै बैठे, लाज के आचल में अपना मन समेटे, दर्द की खारी नदी के तट पै बैठे, लाज के आचल में अपना मन समेटे, हमने अपना दैद कुछ ऐसे बिताया, हमने अपना दैद कुछ ऐसे बिताया, रात भर उस चान्द को सूरज बनाया, कि रात भर उस चान्द को सूरज बनाया, रात भर उस चान्द को सूरज बनाया, कि मानते हैं धर कनों पे भार कम है, मानते हैं देह में अंगार कम है, मानते हैं अब छुपे किरदार कम है, मानते हैं प्रेम का प्रतिकार कम है, मानते हैं प्रेम का प्रतिकार कम है अब तलक भी तैद ना जंगा नहाया रात भर उस चांद को सूरज बनाया रात भर उस चांद को सूरज बनाया कि रात भर उस चांद को सूरज बनाया हम कितने कितने घाव सैकर भी हमेशा अड़ी खड़े रहते हैं गचनायों के सामने तब मैं बात रखती हूं सूनेगा कि एक युग के घाव लम है सी रहे है एक युग के घाव लम है सी रहे है भीड में बहता समंदर पी रहे हैं भीड में बहता समंदर पी रहे हैं कि आपने कोशिस नकम की थी जरा भी आपने कोशिस नकम की थी जरा भी जैसे तैसे हम अभी तक जी रहे हैं होसला चोटा का पर पूरा दिखाया होसला चोटा का पर पूरा दिखाया आशुवों से कि रात भर उस चांद को सूरज बनाया कि रात भर उस चांद को सूरज बनाया कि रात भर उस चांद को सूरज बनाया कि रात भरू बहुत अच्छा बहुत बढ़ी है